क्या आप नज़ला, खांसी, जुखाम से काफ़ी परेशान हैं? दवाई खा खा के थक चुके हैं? आपको मैं एक सरल नुस्खा बता दूं? क्या आप जानना चाहते हैं? दोस्तों, ये आप लौंग देख रहे हैं? ठीक, मार्केट से इस लौंग का ये वाला तेल लेकर के आना दोस्तों, जो हमारे पास इस शीशी में है ये तेल। दोस्तों, इसका सेवन कैसे करना है? कितना भी पुराना नज़ला है, जुखाम है, जाने का नाम नहीं लेती, नसों पर बरम है, सिर में दर्द भी रह रहा है लगातार, उस कंडीशन में इसका यूज करें दोस्तों। और कैसे करें मैं आपको ये और बता दूं दोस्तों। आपको गुनगुना पानी लेना है, उसमें सुबह शाम 5 बूंद टपकाने के बाद गुनगुने पानी में इसका सेवन करें। थोड़ी बसा चीज़ें कम खाएं, चावल है, तला भुना थोड़ा कम खाएं। इस दवाई के सामने, इस दोस्तों लौंग के तेल के सामने, इस तेल के सामने जितनी भी जड़ी बूटियां हैं, औषधियां हैं, सभी फेल नजर आती हैं इस दवाई के सामने। जिन भाई को नज़ला है, जुखाम है, गले में खरांश है, काफ़ी परेशान है, गले से लेकर ऊपर को तबीयत सही नहीं रहती है, आंसू बार बार आते हैं, दवाई खाकर थक चुके हैं, तो दोस्तों हमारा नुस्खा ये आप नोट कर लें, इसका यूज करें 10 से 15 20 दिन बस, ज़्यादा से ज़्यादा आपको पूरी ही तरह नज़ला ख़त्म, जुखाम खसम ख़त्म, गले में जितनी भी खराशें हैं दोस्तों सभी ख़त्म हो जाएंगी इसका सेवन करने से। तो दोस्तों, हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो दोस्तों में शेयर करें, ताकि उन्हें दोस्तों को पता चल सके। और नए हैं तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, मिलते हैं एक अच्छी नई वीडियो में, तब तक अस्सलाम वालेकुम।